जा जा सब माचिस। ओए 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 क्या है? अरे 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 भागते हो लेके। छीनो छीनो सास। दो दो छीनो छीनो छीनो। भाभी दे दे। ले आओ ले आओ ले आओ दो। दे दो मिठू दे दो। मिठुआ अरे आए नहीं बाएं ना। हाँ मिठुआ सब फाड़ दिया। माचिस किस में रखाएगा? एम लगा दिए हो। यही अच्छा मौका है मिठुआ को छूने का। अरे दो नर मिठुआ दोनों। अरे दो नर मिठुआ दोनों। दो नर मिठुआ। अच्छा नहीं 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 मत। अरे दो नर मिठुआ दोनों। अरे दो नर। गिरा दिया ना। रुको लाते हैं। ला रहे हैं। अयो मेरे पास इधर आ तब देंगे। इधर आ यहाँ। अरे ले जाओ आओ ले जाओ। अरे ले जाओ लो। अरे नहीं लेंगे कोई। अच्छा लगा। अरे दो दो। अरे देता है कि नहीं तुम? देता है कि नहीं ढक्कन? लाओ ढक्कन दे दो। दे दो ढक्कन माँ। मिठुआ मिठुआ रे मिठुआ अब उसमें नहीं है। ए मिठू मस्त है तुम्हारा पंख। कैसे दो मिठू। ए मिठू। सो गाइज आप लोग से भी एक रिक्वेस्ट है। अगर आप लोग के घर में पैरोट है या फिर घर में नहीं भी है फिर भी आप क्या करो, एक बर्तन में पानी लेके और बालकनी में रखो। और जब आप बालकनी में पानी रखते हो ना वो मेरे को ना इंस्टाग्राम में एक बार ना भेजना। मेरा इंस्टाग्राम का आईडी हम अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे और मैं वो अपने स्टोरी में लगाऊंगा। तो इससे होगा ये कि आपका जो पोस्ट होगा उसको देख के और सारे लोग मोटिवेट होंगे, फिर सब कोई रखना चालू करेगा। मतलब यहाँ से एक नया शुरुआत हो जाएगा। ठीक है। कभी कभी सब बोलता है ना दिखावा करता है, तो वो दिखावा से अगर कुछ बदल रहा है तो वो दिखावा ज़रूरी है भी करना। ठीक है। तो आप लोग करो और वीडियो बनाओ और मेरे को भेजो इंस्टाग्राम में। इंस्टाग्राम का लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। डेस्टेक ब्लॉग है और मिठू का इंस्टाग्राम का आईडी है मिठुआ द टॉकिंग पैरट। ठीक है। तो मैं दे दूंगा दोनों का लिंक नीचे। तो वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दो, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर दो। और मिठू अरे बोल दो बाय बोल दो। बाय मिठू। अरे अरे पकड़ो पकड़ो।